ए फॉर एम्बुलेंस, इमरजेंसी के लिए यूज होने वाली एक गाड़ी है। बी फॉर बस, सफर करने के लिए सबसे पॉपुलर पब्लिक ट्रांसपोर्ट है। सी फॉर कार, पर्सनल और कंफर्टेबल व्हीकल जो हर किसी का सपना होता है। डी फॉर डंप ट्रक, कंस्ट्रक्शन साइट पर हैवी मटेरियल ले जाने वाली ट्रक है। ई फॉर इलेक्ट्रिकल स्कूटर, इको फ्रेंडली और बैटरी ऑपरेट स्कूटर है। एफ फॉर फायर ट्रक, आग बुझाने वाली इमरजेंसी व्हीकल है। जी फॉर गार्बेज ट्रक, शहर की सफाई के लिए यूज होता है। एच फॉर हेलीकॉप्टर, हवा में उड़ने वाले वर्टिकल टेक ऑफ व्हीकल है। आई फॉर आइसक्रीम ट्रक, बच्चों का फेवरेट जो आइसक्रीम डिलीवरी करता है। जे फॉर जेट, तेज स्पीड से उड़ने वाला एडवांस एयरक्राफ्ट है। के फॉर कार्ट, स्मार्ट रेसिंग वाला व्हीकल जो कार्ट रेसिंग के लिए यूज होता है। एल फॉर लाइमोसाइन, एक लग्जरी और लंबी कार जो स्पेशल इवेंट के लिए होती है। एम फॉर मोटरसाइकिल, तेज और स्टाइल टू व्हीलर जो सबका फेवरेट है। एन फॉर नैरोबोट, कैनल और छोटी नदियों के लिए यूज होने वाली बोट है। ओ फॉर ऑयल टैंकर, फ्यूल और ऑयल ट्रांसपोर्ट करने के लिए बड़ी गाड़ी। पी फॉर पुलिस कार, कानून और सुरक्षा के लिए चलने वाली स्पेशल कार है। क्यू फॉर क्यूट बाइक, 4 व्हीलर बाइक जो ऑफ रोड एडवेंचर के लिए यूज होती है। आर फॉर रिक्शा, 3 पहियों का पब्लिक ट्रांसपोर्ट हर शहर में मिलती है। एस फॉर सी, समुद्र में चलने वाली बड़ा व्हीकल। टी फॉर ट्रैक्टर, खेत और फार्मिंग के लिए काम आने वाले ट्रैक्टर है। यू फॉर यूनिसाइकिल, एक पहिए वाले यूनिसाइकिल जो सर्कस में भी देखी जाती है। भी फॉर वैन, गुड्स और लोग जाने वाले के लिए यूज होता है। डब्ल्यू फॉर व्हील चेयर, लोगों की हेल्प के लिए एक स्पेशल होती है। एक्स फॉर एक्सयूवी, एसयूवी स्टाइल और एक लग्जरी और लाइसेंसिंग के लिए यूज होने वाली बोट है।
जेट फॉर जैकलिन, एयरशिप जो एक टाइम पर सफर करने के लिए यूज होती है।